अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। नासरीन के किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे शामी कबाब। टन का कीमा है, 1 केजी। एक बड़ी इलायची है, 4-5 लौंग है, 3 छोटी इलायची है, काली मिर्च 1 चम्मच है, 1 चम्मच जीरा है, 10 से 15 कली लहसुन का है, आधा कटा हुआ थोड़ा सा है, 4 लाल मिर्च है, हरी मिर्च 4 है, 2 चम्मच ये हल्दी है, 1 कटोरी चना का दाल पहले हमने धो के भिंगा के रख दिए थे, 1 कटोरी प्याज तला हुआ है, थोड़ा सा धनिया है हरी, काजू है, किशमिश है, 2 अंडे हैं। अब हम कुकर में कीमा रखेंगे, उसके बाद दाल रखेंगे, हल्दी रखेंगे, लौंग है, इलायची है, लाल मिर्च, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, जीरा, काली मिर्च है, बड़ी इलायची है, नमक स्वाद अनुसार, जितना आप खाते हैं वही हिसाब से रखिए। हम तो 2 चम्मच रखेंगे। उसके बाद में हाफ कप पानी, 2 सीटी मारा देंगे। 2 सीटी मार दिया है। अब हम खोल के देखेंगे कि गला है कि नहीं गला है। अच्छी तरह गल गया है, अच्छी तरह गल गया है। इसको ठंडा करके पीस देंगे। ये ठंडा हो गया है, इसको अब हम निकाल रहे हैं जार में पीसने के लिए। बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब ढक्कन लगा के इसको हम पीस दे रहे हैं। बिस्मिल्लाह। पिसा गया, बिल्कुल बारीक है। इसमें आप धनिया की पत्ती मिलाएंगे। धनिया की पत्ती काटा है खूब बारीक सा, धनिया की पत्ती काट दीजिएगा। इसमें मिला देना है। अब बारीक बारीक हरी मिर्च काट दीजिएगा, काट के उसमें डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा फ्राई किया प्याज मिला देंगे। इसको अच्छी तरह मिलाना है, हाथ से मिला दे रहे हैं, अच्छा से मिल जाएगा। इसको अच्छी तरह मिला दिया। इसको गोल गोल लड्डू अच्छी तरह से बना देना है। इसमें इसे थोड़ा गड्ढा करना है। इसमें 2-3 प्याज देना है, किशमिश 2-3 रख देना है, काजू रखना है 2-3। इसको गोल बना देना है। इसका इस तरह बना दिया। इसमें फ्राई किया प्याज डाल देंगे। इसमें 2-3 किस्में डालना है। इसमें काजू दे दिए। अब इसको गोल गोल बना के इसे ऐसे ही कर दिया चपटा, ऐसे ही। अब ऐसे ही सबको बना के सबको फ्राई कर देना है। हम ऐसे ही फ्राई कर रहे हैं। जो किशमिश भर के बना सकती हैं या प्लेन बना सकती हैं, जैसा चाहिए वैसा बना दीजिए। इसको गोल आकार दे दीजिएगा या लंबा भी बना सकती हैं, जैसा चाहे वैसा डिजाइन बना सकते हैं इसका।
अब गैस ऑन कर रहे हैं। पैन गरम हो गया, अब तेल डाल रहे हैं। एक अंडा फोड़ते हैं, इसको अच्छी तरह मिला देना। अब अंडा लगा के इसको तल देना है कि फटे नहीं। गैस कम कर देना है, नहीं तो जल जाएगा। कम गैस पर अच्छी तरह से पक जाता है। एक तरफ पक जाए तब दूसरे तरफ उलट दीजिएगा। एक तरफ से अच्छी तरफ पक गया है, अब हम दूसरी तरफ से पकाएंगे। ऐसे ही दूसरी तरफ आराम से उलटना है, टूटे नहीं तो टूट जाएगा। इसको हम आराम से उलट रहे हैं कि टूटे नहीं। दूसरे साइड से भी अच्छी तरह से पका देना है। अब तैयार है कबाब, इसको हम निकाल रहे हैं। आराम आराम से निकालिएगा, नहीं तो टूट जाएगा। टिश्यू पेपर लगाए हैं कि तेल ज़्यादा होगा तो सूख लेगा। तो हम प्लेट में अब सजाएंगे। शामी कबाब हमारा बन के तैयार है। आप खुद खाइए, घर में सबको खिलाइए। रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं, खुदा हाफिज।